आज सुबह जब मैं उठी तो सुन सुन की आवाज़ आ रही थी। बाहर जाके देखा तो हवा चल रही थी। ठंडी ठंडी हवा में थोड़ी देर बैठने का मन कर रहा था, पर टाइम की कमी होने के कारण नहीं बैठ पाई। शुरू हो गई अपने कामों में। फटाफट से सब्जी बनाई और लंच पैक किया। मैंने बनाई काले चने की सलाद, भिंडी की सब्जी और साथ में पराठे हैं, एक लड्डू रखा है और थोड़े से खीरे रखे हैं। लंच पैक करके मैंने हम दोनों के लिए चाय बनाई। चाय को लेके मैं बाहर आ गई और थोड़ी देर बाहर बैठ के चाय पी। इसके बाद हम चले गए नहाने। इन्होंने नहा के पूजा की और मैंने नहा के अपने घर के काम खत्म किए। और आज दिन में मुझे कुछ और भी काम करने हैं, तो घर के सारे काम फटाफट खत्म करके मैं आ गई हूँ छत पे। पौधों में पानी दिया। कुछ पौधे ऐसे हैं जिन्हें दोनों टाइम पानी देने की जरूरत रहती है। फिर चिड़िया को पानी भरा और इसके बाद नीचे के जो पौधे थे उनमें भी पानी दिया। तब तक दूध भी आ चुका था। दूध गर्म किया, अपने लिए ठंडी ठंडी राबड़ी भरी और उसके बाद मुझे आज दिन में एक सूट सिलना था और ये सूट कैसा सिला फिर कभी आगे वीडियो में बताऊंगी।